أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم My dear viewers, listeners and students, I say you welcome and assalamu alaikum in the series of my lectures. Our today's topic has been taken from the Civil Procedure Code 1908. But before going to the topic, the hadith of the day is the ما أسفل من الكعبين من الأزار في النار ترجمہ ٹخنوں کا جو حصہ پجامے کے نیچے رہے گا وہ جہنم میں جائے گا تو اہتمام کرنا چاہیے کہ پجامے کو ٹخنوں سے اونچا رکھا جائے جوائنڈر آف دا پارٹیز ویری امپورٹنٹ ٹاپک ایز فار ایز دی سول پروسیڈنگز آر کنسرنڈ موسٹلی This topic is being important and revised in the civil proceedings. It says that whether all the parties concerned have been taken into account or not, مقدمہ بازی کرتے وقت جتنے بھی متعلقہ فریقین ہیں کیا ان کو اس مقدمہ بازی میں شامل کیا گیا ہے فردر اف اینی پارٹی از مسڈ اور اگر کوئی فریق باقی رہ گیا ہو کین دیٹ پارٹی بی جوائنڈ ان دا سوٹ ایٹ لیٹر اسٹیج تو کیا اس فریق کو بعد میں مقدمے میں شامل کیا جا سکتا ہے کوڈ آف سول پروسیجر 1908 کمز ٹو آر ریسکیو ان آرڈر ٹو پرووائڈ اے ریمیڈی فار دا سیم لہٰذا ایسی صورتحال میں مجموعہ ضابطہ دیوانی ایسے شخص کی مدد کو آ پہنچتا ہے جو کہ مقدمے کی کارروائی کے لیے ضروری تھا لیکن ابتداءً شامل نہ کیا جا سکا ریلیونٹ پروویژن آرڈر ون رول ون آرڈر ون رول تھری as the case may be of code of civil procedure 1908 is to be read together with order 2 rule 3 and order 2 rule 6 to mukhtalif halat e muqadma ke mutabik mukhtalif qawaneen maujood hain jo ke baad mein reh jane wale fareeq ko muqadme mein shamil kar sakte hain Who may be joined as plaintiffs? کن کو بطور مدعی یا مدعیان مقدمے میں شامل کیا جا سکتا ہے اب یہ صورتحال ہے کہ مدعی تو مقدمہ جمع کرواتا ہے لیکن اگر ایک سے زائد مدعیان ہوں اور وہ مقدمہ داخل کرواتے وقت شریک مقدمہ نہ ہو سکے ہوں تو ان کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے All persons may be joined in one suit as plaintiffs تمام لوگ ایک مقدمے میں بطور مدعیان داخل ہو سکتے ہیں where جب مندرج ذیل میں بیان شدہ صورتوں میں سے کوئی ایک صورت ہو اے اینی رائٹ ٹو ریلیف ان ریسپیکٹ آف اور ارائزنگ آؤٹ آف دا سیم ایکٹ اور ٹرانزیکشن اور سیریز آف ایکٹس اور ٹرانزیکشنز آر الیجڈ ٹو ایگزسٹ ان سچ پرسنز ویدر جوائنٹلی سیورلی اور ان آلٹرنیٹیو جہاں پر کسی فریق کے حوالے سے یہ خیال کیا جائے کہ
उस मामले के हवाले से जिस हवाले से मुकदमा दायर किया गया था वो किसी दादरसी के काबिल है या किसी भी हवाले से उस फरीक का कोई फ़ायदा मुतालिक है या मुश्तरिक है किसी के किसी काम करने से या किसी कारोबार से या फिर एक से ज़्यादा कामों से या कारोबार से। दूसरे लफ्ज़ों में ये कहा जा सकता है कि जहाँ पर भी किसी फरीक को कोई फ़ायदा होने वाला हो मुकदमाबाजी से और वो उस वक्त मुकदमे में शामिल न किया जा सका हो तो उसको बाद में शामिल होने की इजाज़त होती है। इफ़ सच पर्सन्स ब्रॉट सेपरेट सूट्स एनी कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट वुड अराइज, और अगर शरीक मुकदमा करने वाले अफराद अलहदा अलहदा मुकदमात करें तो उस सूरत में कर सकते हैं जहां पर क्वेश्चन ऑफ लॉ या क्वेश्चन ऑफ फैक्ट हकाइक में से कुछ या मुतल्लिका कवानीन में से कुछ मुख्तलिफ हो। इसी की कंटिन्यूएशन में द प्रोविजन क्लियरली मेंशन टू ग्राउंड्स अपॉन विच अ पार्टी मे बी जॉइंड इन अ सूट एट लेटर पॉइंट ऑफ टाइम एज वेल। इन प्रोविजन से ये साबित होता है कि दो सूरतों में कोई फरीक बाद में किसी भी वक्त मुकदमे में शामिल हो सकता है। नंबर वन, फर्स्ट द पार्टी मस्ट हैव अ राइट टू क्लेम अ रिलीफ ईदर अराइजिंग आउट ऑफ द सेम एक्ट और सेम ट्रांजैक्शन और अराइजिंग आउट फ्रॉम द सीरीज ऑफ एक्ट्स और ट्रांजैक्शन। जैसा कि मैंने कहा कि किसी एक काम से या किसी एक कारोबार या तिजारत से या फिर एक से ज़ायद कामों से और ट्रांजैक्शन से किसी का किसी किस्म का कोई हक या फ़ायदा मुतालिक हो या फिर उसको दादरसी हासिल की जा सकती हो की जानी हो तो उसको मुकदमे में बाद में आने में इजाज़त दी जा सकती है। और दूसरी सूरत, सेकंड, इफ़ अ सेपरेट सूट इज़ फाइल्ड देयर वुड एग्जिस्ट अ कॉमन क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट। अलहदा से मुकदमे की इजाज़त उसी वक्त दी जाएगी जबकि हकायक या कानून में से कुछ मुख्तलिफ हो। नंबर टू, हु मे बी जॉइंड एज डिफेंडेंट्स। मुदालेह के तरीके पर या मुदालेहान की सूरत में कौन कौन अफराद हैं जो कि बाद में मुकदमे को शरीक कर सकते हैं या शामिल हो सकते हैं। ऑल पर्सन मे बी जॉइन इन वन सूट एज डिफेंडेंट्स वेयर, वो तमाम लोग बतौर मुदालेहान मुकदमे में बाद में शरीक हो सकते हैं जो कि मंदरजिल सूरतों में से किसी एक में पाए जाएं। एनी राइट टू रिलीफ इन रिस्पेक्ट ऑफ और अराइजिंग आउट ऑफ द सेम एक्ट और ट्रांजैक्शन और सीरीज ऑफ एक्ट्स और ट्रांजैक्शंस इज़ अलाइज टू एग्जिस्ट अगेंस्ट सच पर्सन्स वेदर जॉइंटली और सेपरेटली और इन द अल्टरनेटिव। वो तमाम अशख़ास जिनका किसी भी तरीके से किसी एक काम या एक तिजारत या एक से ज़ायद काम और तिजारतों की सूरत में कोई फ़ायदा या कोई हक मुंसलिक हो जहाँ पर किसी ने दावा कर रखा हो और कोई एक शख्स उसका जवाब दे रहा हो मगर दीगर अशख़ास रिटन स्टेटमेंट फाइल करते वक्त इसका पार्ट न बन सके लेकिन किसी भी सूरत से उनका फ़ायदा मुंसलिक है तो वो बाद में मुकदमे को शरीक कर सकते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। इफ़ सेपरेट सूट और सूट्स वर
brought against such persons, any common question of law or fact would arise. Or, in ashkhas ke khilaf alahda mukadma karne ki ijazat usi surat mein hogi jabki qanoon aur haqaiq mein se kuch mushtarik ho. Joinder of causes of action, save as otherwise provided, agar iske ilawa kisi deegar qanoon mein kuch tahreer ho to uski apni jagah ahmiyat rahegi. A plaintiff may unite the same suit several causes of action against the same defendant. तो एक मुद्दई एक ही मुकदमे में एक से ज़ायद वजह तनाज़ात को जमा कर सकता है किसी मुदालेह के खिलाफ, और द सेम डिफेंडेंट्स जॉइंटली या फिर एक से ज़्यादा मुदालेहान के खिलाफ. एंड एनी प्लेंटिव्स हैविंग कॉजेज ऑफ एक्शंस इन विच दे आर जॉइंटली इंटरेस्टेड अगेंस्ट द सेम डिफेंडेंट और द सेम डिफेंडेंट्स जॉइंटली मे यूनाइट द सच कॉजेज ऑफ एक्शंस इन द सेम सूट. और अगर कोई मुद्दई जिसके पास कॉज ऑफ एक्शंस हों और वो मुद्दई एक से ज़ायद हों, तो किसी एक डिफेंडेंट के ख़िलाफ़ या एक से ज़ायद डिफेंडेंट्स के ख़िलाफ़ एक ही मुकदमे में वो एक या एक से ज़ायद कॉज ऑफ एक्शन को जमा कर सकते हैं. वेयर कॉज ऑफ एक्शंस आर यूनाइटेड, जहाँ पर कॉज ऑफ एक्शंस एक से ज़्यादा हों, द जुरिसडिक्शंस ऑफ द कोर्ट एज रिगार्ड द सूट शैल डिपेंड अपॉन द अमाउंट और वैल्यू ऑफ द एग्रीगेट सब्जेक्ट मैटर एट द डेट ऑफ इंस्टीट्यूशन द सूट. दूसरे हवाले से जुरिसडिक्शन ऑफ द कोर्ट पे बात की जा रही है, और इसमें पिक्यूनरी जुरिसडिक्शन को मद्देनज़र रखते हुए सब्जेक्ट मैटर जुरिसडिक्शन को देखा जाएगा कि जहाँ पर एक से ज़ायद कॉजेज ऑफ एक्शंस को एक ही सूट में यूनाइट किया जा रहा है, इकट्ठा किया जा रहा है, तो वहाँ पर उन सब जायदादों की, सब सब्जेक्ट मैटर्स की पिक्यूनरी जुरिसडिक्शंस को मिलाकर क्या इतनी जुरिसडिक्शन बनती है कि जिस अदालत में दावा दायर किया गया है वो इसके दायरे इख्तियार में आती है. अगर आती है तो फिर कॉजेज ऑफ एक्शंस को इकट्ठा किया जा सकता है, अगर नहीं आती तो फिर या तो अलहदा अलहदा सूट किए जाएंगे या फिर उससे ऊपर वाली अदालत में जिसकी के जुरिसडिक्शन मीट कर रही होगी में मुकदमा दायर किया जाएगा. जुरिसडिक्शंस के हवाले से और जुरिसडिक्शंस की डिफरेंट टाइप्स के हवाले से मेरे लेक्चर्स की एक सीरीज़ मौजूद है इसी चैनल पर, तो जिन साथियों को ज़रूरत हो तो वो जुरिसडिक्शन के हवाले से मेरे वो लेक्चर्स भी मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं. मैं कोशिश करूंगा कि इसी लेक्चर में जुरिसडिक्शन के लेक्चर्स के लिंक्स भी शामिल कर दूं. इख्तितामी तौर पर हम ये कह सकते हैं कि जॉइंटर्स ऑफ क्लेम्स रेफर्स टू ब्रिंगिंग सेवरल लीगल क्लेम्स अगेंस्ट द सेम पार्टीज टुगेदर, जहां पर एक से ज़ायद मुकदमात को या एक से ज़ायद प्लेंटिव्स और डिफेंडेंट्स को एक ही मुकदमे में जमा किया जा सकता है. जॉइंटर्स ऑफ पार्टीज ऑल्सो फॉल्स इंटू टू कैटेगरीज, परमिसिव जॉइंटर्स एंड कंपल्सरी जॉइंटर्स. और ये जॉइंटर्स ऑफ पार्टीज के हवाले से दो उसूल कार फरमा हैं, एक वो जॉइंटर्स जो कि शामिल किए जाने चाहिए या बाय इजाज़त शामिल किए जाते हैं, और दूसरे वो जॉइंटर्स जिनको हर सूरत अदालत शामिल करना ज़रूरी समझती है. उम्मीद करता हूँ कि जॉइंटर ऑफ पार्टीज़ के हवाले से अब आपको सीपीसी में कोई मसला नहीं होगा. अगर फिर भी किसी साथ को कुछ समझ नहीं आई तो वो कमेंट्स करके पूछ सकता है, और लेक्चर अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि आपके साथ और लोगों का भी फ़ायदा हो. और जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस रखें ताकि नई आने वाली वीडियोस की मैसेज अलर्ट्स आपको टाइमली मिलते रहें. इंशाल्लाह किसी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव लेक्चर में दोबारा मुलाकात होगी. जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए. वस्सलाम.